हेलो गाइस, आप यूएसए फार्मेसी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं छोटे बच्चों के लिए जो खांसी जुकाम हो जाता है उसके लिए ये सिरप, इनमें क्या क्या खासियत है वो आज हम आपको बताएंगे। ये छोटे बच्चों के लिए बहुत सबसे बेस्ट सिरप है खांसी जुकाम के लिए। इसमें पहला है फेवरेक्स प्लस। ये इजीली आपको मार्केट में प्रोवाइड हो जाएगा। इसमें पैरासीटामोल भी दिया है और फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड भी दिया है। ये खांसी जुकाम और फीवर के लिए सबसे बेस्ट है छोटे बच्चों के लिए, 2 से 10 साल के बच्चों के लिए। ये मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल मिल जाएगा फेवरेक्स प्लस के नाम से। और दूसरा है फ्लूकोल डीएस। इसमें भी पैरासीटामोल है। ये भी फीवर और खांसी जुकाम के लिए छोटे बच्चों के लिए। इसका नाम है फ्लूकोल डीएस। ये भी मार्केट में आपको ईजिली हर स्टोर पर मिल जाएगा। दूसरा है विकोरेल एएफ। ये सिर्फ खांसी जुकाम के लिए है। ये भी आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसकी एमआरपी है, ये आपको मिलेगा 72 एमआरपी में। दूसरा है चेरी कफ सिरप। ये छोटे बच्चों के लिए सबसे बेस्ट कफ सिरप है, जिनको जो वायरल खांसी जुकाम हो जाता है उसके लिए भी। ये आपको मार्केट में चेरी कफ के नाम से मिल जाएगा ईजिली स्टोरों पे नॉर्मल। इसकी एमआरपी है 70 रुपीज़। और फ्लूकोल डीएस की एमआरपी है, ये आपको 84 एमआरपी में मिल जाएगा। और फेवरेक्स प्लस है, इसकी एमआरपी है 75। अगर आपको किसी और दवाई की जानकारी चाहिए तो कमेंट करें।